भाई दुनिया में हर खांसी का इलाज है, लेकिन इस खांसी का कोई इलाज नहीं है। देखिए आप इस वीडियो को लास्ट तक। वो देखिए डॉक्टर ये साहब कौन सी कैसे खांसी खा है रहा भाई? है। जैसा कि आपने बताया था, मैंने उसको बांध के रखा है। आप किसी तरह से सुई लगा दीजिए बस। अबे तू टेंशन मत ले, इस बार खांसी तो का साले न्यू को सुई वर्जन। लगा कर रहूंगा। ये मेरे साथ कंपाउंडर है ना, ऐसे ऐसे मरीज को रोज पकड़ता है। चलो आजा भाई, पकड़ के दिखा इसको। पकड़ इसको। एले हट हट हट। एले अबे कंपाउंडर पकड़ इसको। एले एले साला तुम कौन बात के कंपाउंडर हो? पकड़ो उसको। पकड़ उसको। और अभी तो रुको। एले एले डॉक्टर को भी वायरस हो गया भाई। तो भाई शेयर कर दो इस